क्या आपने कभी सोचा है कि चिड़िया को इलेक्ट्रिकल वायर पर बैठे करंट क्यों नहीं लगता? दरअसल इसके पीछे बहुत ही मजेदार साइंस काम करती है। करंट हमेशा हाई पोटेंशियल से लो पोटेंशियल में ट्रेवल करता है। एक इंसान को करंट तब लगता है जब वो करंट और जमीन दोनों के कांटेक्ट में होता है, लेकिन चिड़िया सिर्फ एक ही तार पर बैठी रहती है, जिससे करंट को ये पता लग जाता है कि अगर मैं इस पौड़ी से होकर जाऊंगा तो भी मुझे इसी वायर से वापस आना पड़ेगा। इसलिए वो शॉर्टकट रास्ता अपना लेता है। लेकिन जैसे ही चिड़िया दूसरे वायर के कांटेक्ट में आएगी, करंट दूसरी तार में जाएगा और उसे करंट लग जाएगा।